अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं सैयद आकिब फ्रॉम प्रॉफिटेबल वीडियोस इन हिंदी। सबसे पहले तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप मेरा चैनल नया है तो आप उसको सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। और ये जो मैं वीडियो डाल रहा हूँ, इमामी लिमिटेड्स का झंडू कफ सिरप, झंडू बाम जो आता है तो उसको जो मैन्युफैक्चर किया है तो उस कंपनी का नाम है इमामी लिमिटेड्स, और उसी का ये प्रोडक्ट्स है। झंडू कफ सिरप एक नया आया, बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट है और रेट भी एकदम कम है, सिर्फ 5 रुपये में है। इस वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आप लोगों का कुछ फ़ायदा हो, क्योंकि इससे मुझे फ़ायदा हुआ है। खांसी बहुत इमीडिएट इससे रुकती है। दिन में से 2-3 बार 4 बार तक के पी सकते हैं आप। एक सैचेट पूरा पी लेना, और इसका कुछ नुकसान नहीं है क्योंकि ये आयुर्वेदिक से बना हुआ है। इसके पीछे सारे आपको दिख जाएगा क्या क्या है इसके अंदर, तुलसी वगैरह सारे जो भी है, बहुत सारे चीज़ें हैं इसके अंदर, और कीमत भी बहुत ही कम है। तो आप ज़रूर इसको पिए और इससे ज़रूर आपको फ़ायदा होगा। और बाद में ये मेरी वीडियो की वजह से अगर आपने पिए हैं तो मुझे कमेंट में बताइए कि आपको क्या बेनिफिट्स मिला है मेरी वीडियो से। इसके बाद भी मैं और भी डालूँगा, और इसमें कोई मेरा मकसद ख़ास नहीं है, बस आप लोगों को फ़ायदा पहुंचाना है। बस इतना ही कह करके मैं ख़त्म करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। और मुझे ज़रूर बताइए, पिए बाद ज़रूर आप बोलिए कि खांसी रुकी थी या नहीं रुकी थी। चलिए।